स्नेर एट होम में आपका स्वागत है। न्यू स्नेर एट होम इज हियर अगेन। हमारी टीम लेकर आए हैं हम कैथोलिक कलीसिया संबंधित समाचार, संदेश, संगीत और संबोधन। आगे देखिए, क्या मैसूरू के धर्माध्यक्ष एक माफिया के मेंबर है? वी विल गेट टू द हार्ट ऑफ द कंट्रोवर्सी अराउंड द Bishop of Mysore, K.A. Williams. Is the bishop really linked with the murders of priests and all kinds of funny stuff which is going on? Well, a retired Catholic judge by the name of Justice Michael Saldana has made this accusation. And a retired judge, jiska naam hai Justice Saldana, jo Catholic bhi hai, wo aarop lagaye hain, aur ye Bangalore ke media mein chhede hain. मामला काफी गंभीर है, तो इसके बारे में हम लोग आपको बताएंगे, तो आप आगे जरूर देखेंगे। मैसूरू बिशप के ए विलियम हैज डिनाइड सेक्सुअल असॉल्ट चार्जेस अगेंस्ट हिम। Corruption and sexual assault charges against Bishop K.A. William. He's accused of swindling the church fund and sexually assaulting a woman. But first, some local news. हमें पता है कि lockdown अभी थोड़ा ईज हो रहा है, चर्चेस को खोलने की अनुमति दी गई है। Indian bishops asked to go slow on resuming public masses. The government has relaxed COVID-19 lockdown measures, but India now daily reports some 10,000 new cases. Cardinal Oswald Gracius has asked fellow Indian bishops not to hurry to have public masses in churches as the coronavirus pandemic continues to spread through the country. India's federal government has allowed the reopening of religious places from June 8 in an easing of its COVID-19 lockdown. Cardinal Gracius, president of the Catholic Bishops' Conference of India, in a June 7 communication, asked bishops to resist the pressure to open churches until a satisfactory protocol is in place. Oswald Cardinal Gracius ne spasht roop se bishop gan aur purohit gan se kaha hai ye baat ki aap log sab kisi ke dabav mein aakar nahi kholenge churches ko, lekin sthiti ka सही आप लोग उसको आप मापदंड करें, स्थिति का सही जांच करें, तभी आप अपने चर्चेस खोलेंगे। तो यहाँ पर पटना आज डायसिस में काफ़ी उत्सुकता है, क्योंकि कुछ चर्चेस सैटरडे और संडे से कुछ चर्चेस खुलने वाले हैं मिसा के लिए। लेकिन ये मेरा हमारा कर्तव्य ये है आपको बताने के लिए कि संडे मिसा में भाग लेने अनिवार्य फिलहाल नहीं है। Now, some good news. Delhi Minorities Commission has announced this week
its annual awards list, and one of our Cygnus members, a Catholic member that is featured on this list, she's a member of Cygnus Delhi. Her name is Mrs. Lucy Gabriel Chattopadhyay. She's from All India Radio, and so congratulations. Mrs. Lucy Gabriel has been basically been chosen for an outstanding contribution in the field of media. So congratulations to Mrs. Lucy Chattopadhyay from all the Cygnus members all over India. The Delhi Minorities Commission has also announced a Lifetime Achievement Award to the human rights activist Father Cedric Prakash S.J. And he's one of 10 national recipients of this Lifetime Achievements Award by the Delhi Minorities Commission. And this was announced on the 7th June. So as we know that Father Cedric Prakash is one of the best known Jesuit human rights activists in the country today. COVID-19 के कारण बहुत सारे लोग बेरोजगार हो चुके हैं. Pope Francis ने एक स्पेशल फंड के जरिए रोम में रहने वाले उन सभी लोगों की मदद कर रहे हैं जो आर्थिक स्थिति से गुजर रहे हैं. पोप फ्रांसिस ने सभी पुरोहितों, नागरिकों, संस्थाओं से इस फंड में डोनेट करने की अपील की है. इस फंड का नाम है जेसु डिविनो लवरात्रो, जिसका मतलब है जीसस द डिवाइन वर्कर. अभी तक इस फंड में लगभग 1 मिलियन यूरो जमा हो चुके हैं. दिल्ली माइनॉरिटी कमीशन के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2019 की सूची 7 जून 2020 को जारी कर दी गई है. फादर सेड्रिक प्रकाश उन 10 लोगों में शामिल हैं जिन्हें यह पुरस्कार दिया जाएगा. Father Cedric Prakash, एक जाने माने Jesuit human right activist है. Now for the main story of the evening. There's a legal notice sent to the Bishop of Mysore for sexual misconduct, priest deaths and illegal transfers. And the Archbishop of Bangalore is also named for covering up his crimes. And who is responsible for this? एक retired judge, जिसके नाम है Michael Saldanha, Bangalore और मैसूरू के मीडिया में छेड़ा है कि आरोप लगाया है मीडिया में कि बिशप विलियम के हाथ 4 पुरोहित का रहस्य में मौत हो चुकी है. और साल्धाना बॉम्बे हाई कोर्ट का रिटायर्ड जस्टिस है और कैथलिक भी है. तो लेकिन मामला क्या है, एक्चुअल मामला क्या है, आपको हम बताएंगे कुछ देर में. सो हमारे साथ आप बने रहिए. इस रिपोर्ट में हम डेक्कन हेरल्ड, बैंगलोर मिरर, इंडियन एक्सप्रेस, सिटी टुडे, स्टार ऑफ मैसूर, द वीक, यूका न्यूज, इंडियन कैथलिक मैटर्स और क्रूक्स जो यूएस में हैं, वो हमारे सोर्सेज है ऑफ ये हमारे रिपोर्ट जो अभी हम देने वाले हैं. नाउ इस ड्रामा के पात्र कौन है, ये जो बड़े से जो ड्रामा हो रहा है साउथ में राइट नाउ, इसका पात्र कौन है? तो ऑफकोर्स हम देखते हैं एक साइड में बिशप के ए विलियम्स ऑफ मैसूर, दूसरी तरफ है फादर गिल्बर्ट और उनके साथ 36 प्रीस्ट अलग अलग डायसिस के. फादर गिल्बर्ट और 36 प्रीस्ट जो है उन लोग पोप को एक कंप्लेंट भेजे हैं बिशप के ए विलियम्स के अगेंस्ट में. और एक पात्र है इस ड्रामा में मेलविन फर्नांडिस ऑफ एसोसिएशन ऑफ कंसर्न्ड कैथलिक्स, ये एक बॉम्बे बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, लोककर्मी ऑर्गेनाइजेशन है एसोसिएशन ऑफ कंसर्न कैथलिक्स. और इस संस्था के 2 एक्टिविस्ट हैं, मेलविन फर्नांडिस जो सचिव है और रॉबर्ट रोजारियो. साथ में अभी सबसे नया एंट्री इस ड्रामा में है रिटायर्ड जस्टिस माइकल साल्धाना जो बॉम्बे हाई कोर्ट और कर्नाटक हाई कोर्ट में सर्व किए. मामला क्या है? अब 20 जुलाई 2019 को करीब एक साल पहले करीब 37 प्रीस्ट पुरोहित ने एक चिट्ठी लिखा थे हमारे पैपल नुंसियो को और एक कॉपी होली फादर को रोम में उन लोग भेजे, जहां उन लोग ने एक निवेदन किए हैं कि बिशप के ए विलियम्स मैसूर के जो है
उसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन लिया जाए और उससे उसको पद से हटाया जाए, ठीक है। तो ये करीब 20 जुलाई को हुई थी। अक्टूबर तक इसका कोई भनक नहीं था कहीं पर। सिर्फ 22 अक्टूबर को गोवा में एक छोटा सा पेपर है गोवा में, गोवा क्रॉनिकल करके, उसमें एक न्यूज आइटम निकला एंड द न्यूज आइटम सेड दैट एसोसिएशन ऑफ कंसर्न्ड कैथलिक्स AOCC, जो एक लोक कर्मी संस्था है, लोक धर्मी संस्था है, दिस AOCC बॉम्बे बेस्ड है, इट हैज एक्सटेंडेड इट्स सपोर्ट टू 37 प्रीस्ट फ्रॉम वेरियस पैरिशेस इन मैसूर who have written a complaint letter to the head of the Catholic Church, Pope Francis, leveling serious charges on the current Bishop of Mysore, K.A. William, and charges are marriage, parenthood, sexual liaisons and corruption. So, unke kehna hai ki 37 priests hamare paas aaye ye allegations lekar ke aur jo lok dharmi sanstha hai hum log isko aage le jayenge. और वो लोक धर्मी संस्था अपील किए थे बाकी लोक धर्मियों को कि आप लोग भी हमारे साथ जुड़ जाए। और इनका कहना है कि ये 37 प्रीस्ट जो है, जब से ये पर्टिकुलर K.A. विलियम्स बिशप बने हैं, तो ये जो है ये 37 प्रीस्ट को अनेक तरीके से सता रहे हैं। न्यूज़पेपर में स्टेटमेंट देने वाले कौन थे? AOCC के जनरल सेक्रेटरी, जिनके नाम था मेलविन फर्नांडिस। अक्टूबर के बाद हम लोग फिर देखते हैं नवंबर 6th and 7th लास्ट ईयर 2019, वी सडनली फाइंड दैट देयर सम रिपोर्ट्स इन द कैथोलिक न्यूज़पेपर्स, यूका न्यूज, मैटर इंडिया, एंड साथ साथ में डेक्कन हेरल्ड में भी एक रिपोर्ट था। तो करीब ये 6 और 7 नवंबर के बीच कुछ रिपोर्ट्स निकलने शुरू किया इस मामला पर। तो डेकन हेरल्ड ने क्या रिपोर्ट किए, इसने क्या कि भाई बिशप्स हाउस मैसूर में एक हंगामा हुआ। उस हंगामा में क्या हुआ था कि प्रीवियस डे जो है 6 तारीख का दिन में कुछ लोग बॉम्बे से आए थे AOCC के, और उन लोग ने कुछ लोकल मीडिया को बताए कि ये आज बिशप जो है ये काफ़ी बड़ा फ्रॉड है एंड इसके बारे में कुछ हम लोग ने ये पोप को भी हम लोग दरख्वास्त लिखे हैं, लेकिन कोई एक्शन नहीं हो रहा है इस मामले जो है उन लोग मीडिया के सामने रखे थे। तो जब ये इन लोग ने एक या दो लोकल मीडिया चैनल पर ये बात छेड़ा, तो फिर ऑटोमेटिकली दूसरा दिन जो है लोग पहुंच गए बिशप्स हाउस पहुंच गए। तो वहाँ पर फिर क्या हुए, लोकल लोग जो थे उन लोग उनके विरोध किए, उन लोग कहें कि भाई ऐसा कुछ मामला नहीं है, हमारे बिशप में ऐसा कोई दोष नहीं है। अब द वीक ने क्या चीज़ लिखा था ये आपको बताते हैं। द वीक ने कहा कि ये औरत है जो एलेज किया कि बिशप विलियम कोई दूसरा पादरी को सपोर्ट कर रहा है और ये पुरोहित उनको सेक्शुअल मोलेस्ट किया था, और कहे कि जब उसने कंप्लेन किया तो बिशप विलियम के आदमियों ने उनके वर्क प्लेस पर गए, उनके जॉब का स्थान में जा करके वहाँ पर उन लोग उनको थ्रेटन किया। वो उनके बच्चे के फ़ोटो दिखा के बोले कि आप माने आप ज़्यादा बोलेंगे वगैरह तो हम लोग देख लेंगे आपको, और सब थ्रेटन किया था। तो ये चीज़ ये औरत ने जो है वो न्यूज़ 18 चैनल में बताया, और इस मामला को वीक ने भी कवर किया ये 7 तारीख को। तो एक तरफ कैथलिक मीडिया कहें का स्टोरी था कि आर्च बिशप जो है इसका पूरा सपोर्ट है, लेकिन द वीक जो है ये और एक मामला निकलता है जहां पर कहता है कि द वुमन क्लेम्ड दैट शी इज बीइंग हैरेस्ड बाय द गून्स ऑफ द बिशप। अब वो 7 नवंबर की बात हुई। अब 8 नवंबर में एक न्यूज़पेपर है मैसूर के, सिटी टुडे, और सिटी टुडे ने रिपोर्ट किया कि बिशप विलियम जो है वे लोकल कैथलिक एसोसिएशन, कैथलिक एसोसिएशन ऑफ मैसूर, उनके पास पूरा सपोर्ट है, कैथलिक एसोसिएशन ऑफ मैसूर अपना बिशप के पूरा सपोर्ट में बाहर निकला है। उन लोग कहते हैं कि ऐसा कोई बात नहीं है, वी सपोर्ट आवर बिशप। अब नेक्स्ट डे 9th नवंबर को
इंडियन कैथलिक मैटर्स जो है आज बिशप के ए विलियम के साथ वार्तालाप करते हैं, इंटरव्यू करते हैं, जहां पर बिशप के ए विलियम ने सीधा कहा कि देखो भाई, हम जब बिशप बने तो बहुत सारे फाइनेंशियल जो लूप होल्स था उसको मैं टाइट कर रहा था, तो शायद ये प्रीस्ट को अच्छा नहीं लगा और इसीलिए उन लोग हमारे खिलाफ में एक षड्यंत्र रचाए हैं। ठीक है, तो बिशप के ए विलियम जो है उसने इंडियन कैथलिक मैटर्स को एक इंटरव्यू दिया और कहा उसमें कि मैं तैयार हूँ, कुछ भी इन्वेस्टिगेशन करो, मैं बिल्कुल निर्दोष हूँ, मेरे तरफ से ऐसा कोई भी कपटी वाला कपट जो है नहीं है। तो इसने 9th ऑफ नवंबर को ये बात छेड़ा। Out of control, as people think. The faithful are praying and they are with us in the church. The Catholic Association and other pious associations are with us, standing by the church. But unfortunately, some of them from Mysore have connection outside places like Mumbai, Mangalore, Bangalore, some associations. And these people come to Mysore and they make some press release and reporting, which has caused more confusions. And these people coming from Mysore, who are totally alien to the Mysore setup, depend totally on the false accused documents which are fake. They're depending on that. And even there, when they came to Mysore, they did not meet. In fact, for the first time when they just uploaded the web, I called one of the persons of that association in Bombay and I said, what mistake you have done? You should have verified. You have to verify that. That is the ethics of what media, which is true, which is false. Just simply you at random done damage not only to me and the people who are referred but to the church in Mysore. अब हम लोग next date देखते हैं, ये December 3 है। अब तक जो है जितना भी कुछ हो रहा था ये this was limited to the Catholic one or two Catholic publications. So mainly now so far the news has been contained locally. This is a basically South Indian news and it's been published in a couple of Catholic publications. Okay. Now what happens, 3rd of December comes. 3rd of December, we discover that there's a US-based Catholic news portal, newspaper. It's called Crux, C-R-U-X, Crux, okay? And now the story, the paper picks up 3rd December ko last year, headline, Bishop accused of corruption, fathering child, now faces harassment complaint. So, अभी ये जो क्रक्स का रिपोर्टर जो है इंडिया से वो न्यूज़ भेजता है यूएस को कि और इसमें कहते हैं कि नवंबर 12 को ये जो मिस्टीरियस वुमन है उसने पुलिस के साथ भेंट किए एंड लिखित में दी है कि डॉक्यूमेंट जो है और वीडियो जिसमें वो कही है कि ये बिशप जो है दूसरा प्रीस्ट को सपोर्ट कर रहा है उसका मोलेस्टेशन केस में ये सही है। ठीक है, ये 3 दिसंबर की बात है। उसके करीब 10 दिन बाद 14 दिसंबर को मैसूर सिटी न्यूज ये प्रकाशित करता है कि वो वुमन जिसने पहले वीडियो निकाला था उसके वीडियो पर हंगामा हुआ था, ये वही औरत जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होल्ड किया और अपना सब जितना भी आरोप था उसको वापस ले लिया और उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि एक फादर जिसका नाम गिल्बर्ट अराना है वही वो वीडियो बनाया है और उसने उस पर दबाव डाला है ये काम करने के लिए। तो 14 नवंबर में मैसूर सिटी न्यूज में ये छपा। 15 दिसंबर में फिर मैटर्स जो कैथलिक मैटर्स इंडिया है ICM उस पर भी ये सिमिलर स्टोरी छपता है। तब मामला वहां से थोड़ा ठंडा हो जाता है, क्रिसमस पार हो जाता है और फिर फरवरी 24 तारीख को हम देखते हैं कि बेंगलोर में एक बहुत बड़ा मीटिंग है कैथलिक बिशप्स के, कैथलिक बिशप कॉन्फ्रेंस ऑफ इंडिया का मीटिंग होता है वहाँ पर,
जिसमें सब कार्डिनल्स होते हैं, सब धर्माध्यक्ष वहाँ होते हैं, एंड इस मीटिंग जब हो रही है वहाँ उस प्रदर्शन उन लोग उस मीटिंग के ग्राउंड उस मीटिंग हॉल के सामने एक प्रदर्शन हुआ. देयर वाज डेमोंस्ट्रेशन इन फ्रंट ऑफ द मीटिंग हॉल बाय 200 कैथोलिक्स ऑफ बेंगलोर अलॉन्ग विद सम प्रीस्ट्स. एंड इन लोग का डिमांड था कि प्लीज़ इम्प्लीमेंट द ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी. नाउ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी क्या था? कैथलिक बिशप्स कॉन्फ्रेंस ऑफ इंडिया ने डिसाइड किया था कि जब भी कोई आर्च बिशप या कोई भी पुरोहित के बारे में कोई सेक्सुअल एलिगेशन आएगा, ऐसा कुछ आएगा, तो इन लोग जो है ज़ीरो टॉलरेंस करेंगे और वो कार्डिनल को या वो सॉरी वो बिशप को या ये प्रीस्ट को उन लोग उस पद से हटाएंगे. दे डिमॉन्स्ट्रेटेड, लोग धर्मी डिमॉन्स्ट्रेट किए बिशप के अगेंस्ट में ये डिमांड करते हुए कि उसको पोस्ट से निकाला जाए. फिर आपको पता है कि मार्च में क्या होता है, हमारे लॉकडाउन शुरू हो जाता है, सब मामले ठंडा हो जाते हैं. एंड उसके बाद लॉकडाउन के बाद जो है हम लोग फिर देखते हैं मई 24 में गर्मा गर्मी हो रही है, जिसमें अभी जस्टिस साल्ढाना ने एक लीगल नोटिस भेजा है आज डायसिस को एंड ऑल्सो विद अ कॉपी टू कार्डिनल ग्रासियास, ये कहते हुए कि ये 37 प्रीस्ट जो है उन पर याचना किया जा रहा है, बिशप का मामला अभी तक सुलझाया नहीं गया है. एंड फिर वही कंप्लेंट्स है, वही केस फिर वो सामने लाता है जिसमें कहता है कि बिशप जो है ये काफ़ी गलत काम किए हैं और इसके खिलाफ कुछ कार्रवाई होना ही चाहिए, नहीं तो ये कहा है कि एक मामला और बढ़ाएंगे. अभी इसमें क्या हुआ है, हम लोग देख रहे हैं कि गत हफ्ते में काफ़ी लोकल पेपर्स वगैरह में ये मामला निकल रहा है एंड लोगों में काफ़ी कंफ्यूजन इस बात पर है. अभी विस्तार में आरोप क्या था, उस चिट्ठी में क्या था, ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है. सो, ये मामला ये है कि ये चिट्ठी में क्या लिखा था संक्षिप्त में कि द लेटर अलेज्ड दैट बिशप विलियम हैड सेक्सुअल रिलेशनशिप्स विद एटलीस्ट 10 वुमेन एंड ही इज द फादर ऑफ 2 चिल्ड्रन एज 12 एंड 5. ये चीज है जो ये 37 प्रीस्ट ने लिखा था माँ की चीज में कि ये करीब 10 औरत के साथ संबंध था. लीगल नोटिस में जस्टिस साल्ढाना ने ये आरोप लगाया है कि 4 पुरोहित के मौत थे काफ़ी सस्पिशियस सर्कमस्टेंस में एंड इसका ये आरोप के ए विलियम्स आर्चबिशप पर लगाया है. ये बात कहते हुए कि ये माफिया को और पुलिस को दोनों को इस्तेमाल किया है और ये मामला सबको दबा चुका है. मेलविन फर्नांडेस जो है वो सेक्रेटरी ऑफ कंसर्न एसोसिएशन ऑफ कंसर्न कैथलिक्स, तो वो भी काफ़ी स्पष्ट रूप से कहा है कि ये एलिगेशंस है जो प्रीस्ट का मर्डर का एलिगेशंस है जो कैमोफ्लैज्ड एज एक्सीडेंट्स, और वो भी डिमांड किया है आर्च बिशप ऑफ बेंगलोर से, CBCI प्रेसिडेंट से, कि उन लोग इस मामला को सीरियसली ले. आर्च बिशप ऑफ बेंगलोर ने कहा कि जो भी उनको कंप्लेंट्स मिला है वो जितना भी कंप्लेंट्स है वो फॉरवर्ड कर चुका है हायर अथॉरिटीज़ को, तो इसलिए वो कहता है कि इसमें मुझे कुछ नहीं करना है, जो भी कंप्लेंट आए हैं उसको मैंने हायर अप्स को यानी दिल्ली की ओर मैं भेज चुका हूँ. अब हम आते हैं एक बहुत ही रोमांचक चीज. ये रोमांचक चीज क्या है कि भाई ये जस्टिस साल्ढाना कौन है? नाउ वो ही वाज विद द बॉम्बे हाई कोर्ट एंड ऑल्सो ही वाज ट्रांसफर टू कर्नाटक एंड ही वाज ऑल्सो विद कर्नाटक हाई कोर्ट. नाउ इंटरेस्टिंगली ही इज अ लिटिल बिट ऑफ अ कंट्रोवर्शियल फिगर इन मोर वेज देन वन. 2014 में अक्टूबर महीना में 2014 कुछ साल पहले मैसूर और बेंगलोर के लोकल पेपर्स में डेक्कन हेरल्ड में बेंगलोर मिरर में कुछ ऐसे न्यूज़ छपे थे जहां पर ये
जस्टिस साल्डाना जो रिटायर्ड जज है उसके उसके अगेंस्ट 3 FIR दर्ज किया गया था कि वे जो है कोई दूसरा कैथोलिक वकील को वो थ्रेटन कर रहा है। केस क्या बेसिकली है कि 2014 में जस्टिस साल्डाना के कोई फ्रेंड थे जो कोई लैंड वाले मामले में वो जुड़ गया था अगेंस्ट अलोंग विद कर्नाटका जेसुइट्स, कर्नाटका जेसुइट्स वर्सेस जस्टिस साल्डाना का एक फ्रेंड था। तो कुछ लैंड के मामले थे, तो इस मामले में जज ने एक एफिडेविट दिया था कि वो एक पर्टिकुलर दिन में वो मैसूर में था और उसके सामने उस घर का डिमोलिशन जेसुइट्स ने किया। तो उसका काउंटर एफिडेविट में बेंगलोर का एक फादर ने कहा था कि ये सरासर ठीक नहीं है, ये बयान ठीक नहीं है, क्योंकि उसी दिन उसी टाइम में जस्टिस जो था हमारे चर्च में वो मिसा अटेंड कर रहा था। तो ये मामला हुआ था कि एक रिटायर्ड जज ने एक फॉल्स एफिडेविट लगाया। उसके बाद हम आते हैं 2016 को, जहाँ पर हम देखते हैं कि एक बॉम्बे का न्यूज़ है जहाँ पर HSBC बैंक है। तो HSBC बैंक ने ये एलिगेशन किया कि जस्टिस साल्डाना माइकल साल्डाना ने अपने भाई जो मर चुका था, उसका भाई मर चुका था फरवरी महीना में 2016 में, वो उसका भाई का डेथ हुआ था एंड वो उसके भाई जिसका नाम है पैट्रिक साल्डाना, उसके भाई के अकाउंट से करीब 2.29 करोड़ रुपया निकाला ये फॉल्स इन्फॉर्मेशन देते हुए कि उसका भाई जिंदा था, यानी कि फोर्ज डॉक्यूमेंट्स यूज करके वो इतना पैसा जो है बार बार उन्होंने निकाला, ये इनका इनका आरोप था। तो केस था चीटिंग, फोर्जरी, क्रिमिनल इंटिमिडेशन, फलाना फलाना फलाना, ये बैंक जो है इनके ऊपर केस लगाया था 2016 में। जस्टिस साल्डाना के कुछ बैकग्राउंड है, लेकिन उसके डिफेंस में ये कहना है कि जस्टिस साल्डाना ने भी प्रेस में वो daiji.com में वो बयान दिया था कि एक्चुअली HSBC के खिलाफ कुछ जजमेंट्स में वो शामिल थे, तो ये एक तरह से रिवेंज का मामला था, इसका जस्टिस साल्डाना का कहना था। जस्टिस साल्डाना और एक चीज, ही इज़ क्वाइट अ फियरलेस पर्सन। उसने हमको याद है कि 2008 में एंटी क्रिश्चियन अटैक्स बहुत हुआ था चर्चेज इन कर्नाटक में, बहुत एंटी क्रिश्चियन अटैक्स हुआ था 2008 में। तो इसका जांच भी जस्टिस साल्डाना ही किया था, जिसमें वो बहुत ही स्पष्ट रूप से कहा अटैक्स ऑन वेरियस क्रिश्चियन चर्चेस इन कर्नाटका वर प्री प्लान्ड एंड सपोर्टेड बाय द रूलिंग पार्टी इन द स्टेट। तो इसने बहुत ही क्लियर, माइकल साल्डाना ने बहुत ही क्लियरली ये स्टेटमेंट को बताया एंड पीपल्स ट्रिब्यूनल इंक्वायरी रिपोर्ट रिलीज किया। साल्डाना जो है एंटी प्रीस्ट है या एंटी चर्च है या इस प्रकार के अगर आरोप है, ये भी तकनीकी रूप से सही नहीं है कि हम ये कहें। तो मामला क्या है, इट्स अ वेरी कॉम्प्लेक्स मामला, सिचुएशन इज वेरी कॉम्प्लेक्स एंड सो वील बी वॉचिंग दिस वेरी क्लोजली। Now it's up to you to use your judgment to see what is right or what is not right, what is happening, but it's very, very, very tragic. So where is this going to go? We can only see in the coming days. But this was the background. Yeah, background tha ki kya hua hai ab tak. So I hope you have the clear picture now. But it is a very sad state of affairs when our clergy starts accusing each other of all kinds of things. All of us were very disturbed when we heard the news about a 14-year-old in Orissa, Christian boy in Orissa. His name was Samaru Matkami. This happened in Kendugada village in Maikangiri district of Orissa. And of course, the latest news on this is that 8 persons have been arrested by the Orissa police in this matter. It seemed that a couple of years ago,
this boy and his family had basically converted to Christianity, and then they were being constantly harassed by some people, some villagers. And on the particular day that I'm talking about, is it was on the night of the 4th of June. Some villagers ganged up and they tried to kidnap about three fellows, out of which two managed to escape, but this boy was caught. And then later on, his body was discovered by the police, all hacked up inside a ground. Now, the police first tried to say that it was a case of witchcraft. Okay, they were trying to say that the family was being accused by villagers of practicing witchcraft. But when other people began, when the story began, got a wider audience, and people began phoning up and asking what happened, then the police got active and arrested those 8 people. And now, according to the police, they have confessed to have committed this particular murder. That's all for today. We shall come to you soon with more news and in-depth stories.